Good morning, class second. I am Zeenat ma'am, your drawing teacher. So today I will draw and color the first chapter in your drawing book. This is your drawing book first cover page, and the drawing book name is my drawing book. Okay, and your first lesson is helicopter. हेलीकॉप्टर में आपका ये देखिए लिखा हुआ है जॉइन द डॉट्स एंड कलर द पिक्चर यूजिंग कैरियॉन्स एज शोन। तो ये देखिए आपकी हेलीकॉप्टर्स कैसे डॉट डॉट करके पूरी बनी हुई है, ड्रॉ की गई है। इसे आपको सिर्फ लाइन डॉट्स को मिला के लाइन बनानी है। उस लाइन बना के आपको ये पूरी पिक्चर्स क्या करनी है, पूरी रेडी करनी है। उसके बाद आप इसमें ये जैसे पिक्चर में शो ऑन है कलर लाइट स्काई ब्लू और ये नेवी ब्लू, फिर उसके बाद येलो, रेड और नीचे ब्लैक, है ना। तो ये जैसे जैसे आपके ये पिक्चर में शो ऑन है, आप कैरियॉन्स कलर्स की को यूज़ करेंगे और उसकी हेल्प से आप इस तरह से बढ़िया सी हेलीकॉप्टर यहाँ पर अपनी ड्राइंग बुक में बनाएंगे, ठीक है। और यही हेलीकॉप्टर आप अपनी ड्राइंग कॉपी में भी ड्रॉ करेंगे और उसे अच्छे से कलर करेंगे। ओके चिल्ड्रन, थैंक यू।